हेलो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। आई होप कि आप सभी लोग काफ़ी अच्छे हो। तो गाइस ये कहाँ पे उमा इतना लैग क्या मारा। चिराग ने तो बोला था लैग नहीं मार। हाँ हाँ लैग नहीं मार रहा। ठीक है इमा ये कहाँ गया। बैक टू स्पॉन टैप टेलीपोर्ट क्विस्ट मस्ट हटना है। एम यूज इट इंटरनेट क्या हो रहा है इधर। क्या ही सर्वर है ये। वैसे गाइस मैं थोड़ा दूसरा सर्वर चुनने वाला था पानी। गाइस क्या हो क्या रहा है गाइस। क्या हो क्या रहा है इधर गाइस। तो थोड़ा सॉन्ग सुन रहा था मैं तो क्या हुआ। हेलो भाई कोई कुछ देगा। ये क्या करना है इसमें। उड़ रहा हूँ। करना क्या है क्या क्विस्ट। और ऊपर क्या है। रुको जाने का। अच्छा तो ये ट्रेजर वो मेरे को थोड़ा मजा आ रहा है बस। इसका क्या है। लेवल 1 पे हूँ मैं तो अभी तक। ये क्या है हो गया स्टार्ट गाइस। घोस्ट जस्ट इधर जैसा क्यों। ओ मां
ये लाइक गाइस क्या हो रहा है भाई? ओके चलो मेरे को बिल्ड करना था क्या बोलो? बढ़िया था, नहीं खड़ा हो जाता। गाइस ये क्या हो रहा है, क्या है मेरे को समझ में नहीं आ रहा है। बिल्ड करने का इतना तो मालूम है मेरे को। क्या बिल्ड कर रहा है? एक सेकंड। गाइस क्या हो क्या रहा है इसमें? मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा है इसमें। नो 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 नहीं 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 हट तेरी। एक है रेड लव। अच्छा अच्छा ओके ओके बता दो। क्या फटक क्या रहा हो मेरे को भाई? मेरे को देखना है इधर। ओ भाई ग्रेट यूज़ करने का मेरे को।
यूज करने के लिए। ओके, यूज आइटम। ये अच्छा है। ठीक है। अच्छा ये सब बना था गाइस, तो भूल ही गया। ओह वेरी गुड, अच्छा है। मैं तो दे दिया भाई। ग्रेट ग्रेट। ओए क्या देख रहा है? एक सेकंड। तो दे दिया। मैं तो इसको यही दूंगा, यही दूंगा, यही दूंगा। कैसा है भाई? मैंने कुछ भी बना डाला, मेरा आधा अधूरा भी रह गया। सब लोग सोच रहे होंगे कि ये क्या बना है। क्या है भाई? हट, गुड है, अच्छा है। ओह एमा, फक, उफ, सॉफ्ट। मेरे को चीज मेरे को पसंद है ये। वाह, वेड़े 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 मस्त करे। क्या बने? आग से बनाया सब कुछ। गाइस मैं वापस जाना है, ठीक है? नहीं जाने का मेरे को है। ये क्या यहाँ पे क्या कर रहे हैं? क्या हुआ? टोटम, चलो मिल गया टोटम। कार्बन मिल रहा है। अब मैं इसमें जाने वाला हूँ। माँ इतने बड़े हीरो बन सारे। हट, क्या फोटो ले? कुछ आने का इधर। गाइस मेरे को इनमें से क्या चुनना चाहिए? स्काई वॉच ट्रेड। स्क्विड चुनना चाहिए मुझे तो। मैं तो स्क्विड चुन रहा हूँ। मेरे को मैप चुनना था। ये क्या है? मेरे को कहाँ पे खड़ा कर डाला? अरे किसी से मिल जाए।
यार मैं हार गया गाइस, मेरे को खेलने है मैं टेलीपोर्ट यूज हो जा। अच्छा ये सब लोग हैं। हाँ तो चलो, क्योंकि अब मैं ये स्काई सूट यार स्कूट चुना था ना। अभी चुनना है तेरे को। ये मेरा तो इस पे बढ़ जाता है। यू लॉकर दिखा हमको। मैं तो कूदा कैसे या ओ माँ वो रही मेरी चेस्ट। मैं मरा। भाई इन लोग का तो बहुत मस्त मस्त है गाइस। शायद से ये मेरा देखता हूँ अंदर जाके। मेरे को यहीं पे मारा गया है। ट्रेजर गाइस, ये ट्रेजर क्या है? हट तेरी। मैं अभी ये चुन के देखता हूँ जो मेरे को टोटम पहले पहनने था। पर हाँ मेरे को मैप चुन। हाँ ये
नीचे चलो। यार मेरे को इतना कुछ मिल गया था। गाइस मेरे को इतना कुछ मिल गया था। तो चलो गाइस मिलते हैं बाद में।